यहाँ पर जमा हुए है एक तो ये बताना हैगा कि जेपीसी जो पार्लियामेंट्री एक कमेटी है जिसको हम सजेशन करना है और सजेशन में हमें ये बताना हैगा कि सेक्शन फोर्टी जो है उसको किसी भी तरह नाबूद होना नहीं है ये हमारा प्राइवेट हक है और मुसलमानों को बरसों से ये वक़ का हक मिला हुआ है तो उसी सजेशन को देने के लिए तमाम मुसलमानों को हम अपील भी करते हैं और पूरे हिंदुस्तान में मुस्लिम पर्सनल लो बोर्ड उलमाइन और जितनी भी तनजीम है वो सब के सब ये अपील करती है कि आपको ये जो तरीका बताया जा रहा है उसमें बहुत आसान है कि जी जीपीसी को हमें किस तरीके से अपना मैसेज पहुंचाना है सजेशन पहुंचाना है और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे सजेशन पॉजिटिव जाएंगे और हमारे सजेशन वहाँ पे जाएंगे तो ये जो है वो हमारे पास रहेगा और हम अच्छे से अपना अपनी मस्जिदें अपने मदारिस अपने मकतब अपनी दरगाहें अपने कब्रस्तानों की हिफाजत कर सकेंगे इसलिए पूरे हिंदुस्तान में यह मामला चल रहा है तो ये तरीका जो आपको बताया जा रहा है उसको ज़रूर फॉलो करें और उसके मुताबिक घर की औरतें मर्द सब के सब इस सजेशन को आगे बढ़ाने की कोशिश करें जैसे हजरत मुफ्ती साहब ने बताया अभी वक्फ बिल के बारे में तो जे में जो अपनी राय भेजनी है उसका आसान तरीका ये है कि ये स्कैनर है जो आपको सोशल मीडिया के ज़रिए व्हाट्सअप के जरिए मिल गया होगा और न मिला हो तो इसको जमीयत के पर्चे हैं उसके ज़रिए भी हासिल कर सकते हैं इस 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 स्कैनर को अपने मोबाइल में जो स्कैन का जो सॉफ्टवेयर आता है उससे भी डायरेक्ट भी स्कैन कर सकते हैं या फिर गूगल में जाकर साइड क्रोम में जाकर जो साइड में कैमरा है कैमरे की कैमरे का जो आइकन है उस, उसको ओपन करके इसको ऐसे स्कैन करना है जैसे स्कैन होगा उसके बाद स्कैन होते ही फौरन जीमेल खुलेगा उसमें दो ऑप्शन आएंगे उर्दू और इंग्लिश तो हमें इंग्लिश को सिलेक्ट करना है इंग्लिश में करने के बाद जो पूरा जो मैसेज देना है वो पूरा ओपन हो जाएगा और जीमेल ओपन होते ही वो मैसेज पूरा ड्राफ्ट तैयार है पूरा आपको सिर्फ सेंड uh, का बटन दबाकर अपनी राय को और अपने सजेशन को आप भेज देना है जो तुम्हें ये वीडियो फेसबुक पर जो रहैया छो तो लाइक और फॉलो करो और ने पर जो रहैया छो तो हमारी चैनल बीबी न्यूज़ ने सब्सक्राइब करो